اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون صدق الله مولانا العظيم آپ حضرات کو انتظار کی زحمت اٹھانا پڑی ویسے میں اپنے وعدے اور وقت سے زیادہ نہیں مؤخر ہوا چند لمحے 12 بجے میرا ارادہ تھا تو لیکن تھوڑا سا مؤخر ہو گیا معذرت خواہ ہوں اور اس انتظار میں بھی ضرور ہم سب کا فائدہ ہوگا سب سے پہلے جن حضرات نے یہ مسابقہ کرنے کا انتظام کیا مبارکبادی اور حوصلہ افزائی کے الفاظ اپنی جگہ ہیں وہ حضرت مفتی صاحب نے ان کے لیے ارشاد فرما دیے میں ان کے لیے سجدوں میں دعائیں کرتا ہوں اور کرنے کا وعدہ کرتا ہوں میں سمجھتا ہوں کہ اس کار خیر میں کیونکہ تھوڑی سی وہ میری کتاب شامل رہی تو یہ ان کا مجھ پر احسان ہے کہ جس نے پڑھا ہوگا اس کا کچھ نہ کچھ ثواب انشاءاللہ مجھے بھی امید ہے مجھے بھی ملے گا تو اس لحاظ سے میں ان کے لیے صرف دعا نہیں کرتا ان کو صرف مبارکبادی نہیں دیتا میں ان کے لیے شکر کے جذبات سے سرشار نہیں بلکہ میں کہتا ہوں میں سجدوں میں دعائیں کرتا ہوں اور انشاءاللہ کرتا رہوں گا اور پھر جن طلبہ اور طالبات نے جن بچے اور بچیوں نے اس میں حصہ لیا اللہ کرے کہ قیامت کے دن جب انسان کو اعمال نامے پیش کرنے کا وقت آئے گا تو وہ بخاری شریف کی حدیث آپ نے بار بار سنی ہوگی کہ 3 آدمی غار میں پھنس گئے تھے انہوں نے کہا اب کوئی راستہ نہیں زندگی کا ایک ایک کام سوچو اور اللہ کے سامنے اس کے حوالے سے دعا کرو اس وقت میں نفلیں نہیں یاد آئیں روزے نہیں یاد آئے اور بھی نیکیاں کی ہوں گی مگر ظاہری طور پر جن کو کوئی بڑا کام نہیں سمجھا گیا تھا وہی کام یاد آئے ایک نے پیش کیا چٹان تھوڑی سی ہٹی دوسرے نے پیش کیا تھوڑی اور ہٹی تیسرے نے پیش کیا پوری چٹان کھل گئی مجھے امید ہے اللہ کی ذات سے جب موت کی چٹان ہم پر گرے گی پھر قبر کی چٹان گرے گی پھر محشر کے میدان کی بڑی چٹان کے نیچے ہم آئیں گے اس وقت میں انشاءاللہ حبیب کبریا محبوب کبریا امام الانبیاء سرور انبیاء خاتم الانبیاء رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حیات طیبہ پڑھنا انشاءاللہ اس چٹان کو ضرور ہٹائے گا اور جس طرح اس عنوان کے تحت ہم یہاں اکٹھے ہوئے ہمیں اللہ کی صرف رحمت سے امید ہے انشاءاللہ یوم لا ظل الا ظلہ اس دن اس کے سائے کے نیچے ہم اکٹھے ہوں گے حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر بانٹیں گے انشاءاللہ ہم وہاں پہنچیں گے
मैं कुछ जहन में लेकर आया था, लेकिन हजरत मौलाना मुफ्ती मुजफ्फर साहब जीदा मजदूहो उनको देखकर मैं वो भूल गया। हजरत ने इसके ऊपर अब एक मुकदमा लिखा है और बहुत तफसीली है, और हजरत मौलाना मुफ्ती नज़ीर साहब का मुकदमा है, बहुत तफसीली है, और वो इंशाअल्लाह अगली छपाई में वो चली गई प्रेस के लिए, वो उसमें छप के आएगा और आप हजरात पढ़ोगे। तो मुझे वो सारा मज़मून मुफ्ती साहब का जहन में आया, उसी के ताल्लुक से मैं चंद बातें अर्ज़ करना चाहता हूँ जो उसमें मुफ्ती साहब ने लिखी हैं। उसी के ताल्लुक से मैंने आयत पढ़ी, अम लम यारिफु रसूलहुम फहुम लहु मुनकिरून बल जाअहुम बिलहक व अक्सरुहुम लिलहक कारिहून। बात क्या है, अल्लाह ने अम्बियाए किराम को वो सीरत, बल्कि वो सूरत दे करके भेजा कि शकीयुल कल्ब और बदबख्त इंसानों के सिवा कोई दुनिया का इंसान नहीं हो सकता जो उनके मुनव्वर चेहरे को देख करके दिल न दे बैठे। जिसने उनको देखा, जिसने उनको करीब होकर के देखा, उनके एक किरदार को देखा, एक अखलाक को देखा, उसने सब कुछ उनके लिए कुर्बान कर दिया। और जहाँ तक इमामुल अंबिया हजरत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है, आपको क्या दिया गया आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक? किसी को यद बैज़ा मिला, किसी को हुस्न यूसुफ मिला, किसी को कुम बिइज़्निल्लाह, और वो सब कुछ मिला। लेकिन क्या खूब कहा, हुस्न यूसुफ दम ईसा यद बैज़ा दारी आँचे खूबां मदारन तू तन्हा दारी। 1,24,000 अम्बिया को जितना कुछ दिया गया था मेरे हबीब आपको इकट्ठा करके दे दिया, सब आपको मिल गया। फिर आपको कोई देखे और उसको ईमान ना नसीब हो, वो आपके लिए सब कुछ कुर्बान करने का जज्बा ना लेकर उठे, ये कैसे हो सकता है? तवज्जो दें, एक तरफ आप ऐलान करते हैं 40 साल की उम्र के बाद दीन का ऐलान, कुरान पाक हुक्म देता है अनज़िर आशीरतक अल्लक़रबीन वक़्फ़िर जनाहका लिमन इत्तबअका मिनल मुमिनीन। आप रिश्तेदारों को बुलाते हैं, अबू लहब खड़ा होता है और वो कहता है तब्बन लक सायर अल्यौम अलिहादा जमातना। कुरान उतरता है तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब। अभी ये बात पूरी नहीं हुई, दूसरा हुक्म आ जाता है फसदा बिमा तुमर व आरिद अनिल मुशरिकीन इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन। डंके की चोट पर पहुंचाओ। और सच बात यह है कि फसदा का कोई तर्जमा नहीं हो सकता है। लव अनज़लना हाज़ल कुरआन अला जबलिल लरायतहु खाशियन मुतसद्दिया। अगर हम इस कुरान को पहाड़ पर उतारते आप देते उसके टुकड़े टुकड़े हो जाते। वही लफ्ज़ से मुतसद्दिया वहाँ है, वो लफ्ज़ यहाँ इस्तेमाल हुआ। इसका मतलब क्या है, तफसील से अगर कहें, ये पूरा बातिल का निज़ाम शीशे का महल है। ऐ मेरे हबीब, हक का एक ऐसा पत्थर मार इसके टुकड़े टुकड़े हो जाएं। और शीशे की खासियत यह है, वो टूटता तो बड़े आसानी से है, लेकिन जब टूट जाता है फिर जुड़ता नहीं है। अब उसको किन लफ्ज़ों में आप बयान करेंगे? इकबाल ने कोशिश की हैं, तहजीब नबवी कार गाहे शीशा गरा है, शायर मशरक को आदाब जुनू सिखला दे। ये जो कुछ है ये शीशे का महल है। एक दीवाना उठे और दीवाना वार दो चार पथराव करे तो क्या रहेगा इस शेष महल का? तहजीब नबवी कार गाहे शीशा गरा है, शायर मशरक को आदाब जुनू सिखला दे। वो हुक्म आपको हुआ फसदा बिमा तुमर वारिद अनिल मुशरिकीन इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन। शयातीन हरकत में आए, पूरी दुनिया में इबलीसी निज़ाम हरकत में आया, मक्का वालों को उसने भड़काया, जोश दिलाया और खड़े हुए। किसी ने कहा मैं एक आवाज़ लगाऊंगा, मेरे हिमायतियों से मक्का भर जाएगा। किसी ने कहा मैं अपने गले का हार बेच डालूंगी मगर इस तहरीक को चलने नहीं दूंगी। किसी ने कहा कि मैं अपना घर उजाड़ दूंगा, सब कुछ ख़त्म कर दूंगा, इस तहरीक को चलने नहीं दूंगा। कुरान पाक ने कहा ला उक्सिमु बिहादल बलद
وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان في كبد ايحسب ان لن يقدر عليه احد يقول اهلكت مالا لبدا कहता है मैंने ढेरों माल खर्च कर दिया, मैं नहीं चलने दूंगा। फरमाया ये दीन चलेगा और ये बढ़ेगा और बढ़ता चला जाएगा। सही हुज़मुल जमउ व यवलून दुबर बल साअत मौइदुहुम व साअत व दहा व अमर व दुहा व लैल इदा सजा मा वदअक रब्बुक व मा क़ला। ये चमकते हुए सूरज की कसम, ये उठती हुई रोशनी की कसम और तेरे मुनव्वर चेहरे की कसम, वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा ये भागती हुई रात की कसम, ये मिटती हुई तारीख की कसम और तेरे जुल्फ़े अंबरी की कसम, मा वद्दअक रब्बुक व मा क़ला तेरा रब तुझे नहीं छोड़ेगा, तेरा दीन बढ़ेगा बढ़ता चला जाएगा। सयुती का रब का फतरदा तेरा रब तुझे इतना देगा तू खुश हो जाएगा, तू राजी हो जाएगा। सब उठे, किसी ने कहा ये शायर है, किसी ने कहा ये दीवाना है और किसी ने नौज बिल्ला क्या कहा, कज़्ज़ाब बड़ा झूठा है। आपके दिल को चोट लगी, कुरान पाक तसल्ली देने के लिए नाजिल हुआ, قد نعلم انه ليحزنك الذي يقولون فانهم لا يكذبونك ولكن الظالمين يجحدون بها ولكن الظالمين يجحدون بايات الله। मेरे हबीब आपको जो बातें कहते हैं आपका दिल टूटता है, मुझे सब मालूम है, ये आपको झूठा नहीं कहते हैं, ये कुरान को झूठा कह रहे हैं। लेकिन कुरान पाक ने कहा लोगो उठो मेरे हबीब को देखो तो सही, قل انما اعظكم بواحده ان تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنه। اے انسانوں ایک آخری بات سنو, قل انما اعظكم بواحده ایک نصیحت کرتا ہوں, ایک آخری بات سنو میری, اٹھو دو دو بیٹھو اکیلے اکیلے بیٹھو اور پھر غور کرو اور میرے محبوب کی زندگی کو دیکھو, आपकी पाकीज़ा सीरत को देखो, तुम इस नतीजे पर पहुँचोगे, मा बिसाहिबिकुम मिन जिन्ना तुम्हारे साथी दीवाने नहीं हैं, ये पागल नहीं हैं। मगर सारे पागल खड़े हुए, अबू जहल खड़ा हुआ, उत्बा शैबा वलीद खड़े हुए, सब के सब, मगर कुरान पाक ने कहा जितना मर्जी ताकत लगा लो जो कुछ करके रहो ये दीन फैलेगा फैलता चला जाएगा। वला सौफ युतीक रब्बुक फतरदा अलम यजिदक यतीमन फआबा ववजदक दाल्लन फहदा ववजदक आइलन फाग़ना। अपनी जिंदगी को ही देख लीजिए ना, आप किन राहों से गुजरे, किन गलियों से गुजरे, किन मुशक्कतों से बढ़ते चले गए, किस तरह अल्लाह ने आपको उम्मियों में उठाया, अनपढ़ों में उठाया, यतीम पैदा किया, पैदाइशी यतीम, और चार पाँच साल की उम्र होती है, छः साल की उम्र, तो किस तरह आपकी वालदा को बुला लिया गया परदेश के अंदर। अल्लाह अकबर, जिस परवरदिगार ने उस वक्त में आपको अकेला नहीं छोड़ा, आपका दादा चला गया उसने अकेला नहीं छोड़ा, आप यतीम पैदा हुए उसने आपके लिए सब इंतजाम किए हुए आपको अकेला नहीं छोड़ा, मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला तेरा रब तुझे अकेला नहीं छोड़ेगा। और जब आप दुनिया से तशरीफ ले जा रहे थे आखिरी मौका है, आपसे पूछा गया आप रहना चाहते हैं दुनिया में कि जाना चाहते हैं, आपने जिब्राइल अलैहिस्सलाम की तरफ देखा, फरमाया आपका रब तो आपसे मुलाकात चाहता है, मेरी उम्मत का क्या होगा, फरमाया जो वादा आपके लिए मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला तेरा रब तुझे नहीं छोड़ेगा, तेरी उम्मत को भी तन्हा नहीं छोड़ेगा। आपने तीन दुआ की, कोई इन पर ऐसा मुसल्लत ना हो जाए कि इनको सफ़े हस्ती से मिटा डाले, कोई ऐसी तूफान ना आए कि ये बिल्कुल ख़त्म हो जाए, फरमाया दुआ कबूल हो गई, आपकी उम्मत को अकेला नहीं छोड़ा जाएगा। जब आपकी उम्मत नहीं रहेगी फिर दुनिया भी नहीं रहेगी, फिर क़यामत आ जाएगी, फिर कुछ नहीं रहेगा। 23 साल गुजरे, 23 साल के बाद क्या देख रहे हैं हम, वही लोग
जो कल पत्थर मार रहे थे, वही लोग जो रास्ते में कांटे डाल रहे थे, वही लोग जो सुमैया को जो दो लख्त कर रहे थे, वही लोग जिन्होंने आपको मक्का से निकलने पर मजबूर किया। अल्लाह अकबर, कैसा मंजर! आप गारे सोर की तरफ चढ़ते जा रहे हैं, पलट कर देखा, या मक्का इल्लकी अहब्बल बिलादी इलैया, मक्का तू मुझे सबसे ज्यादा पसंद था, मगर तेरे रहने वालों ने मुझे निकलने पर मजबूर कर दिया। बज़ाहिर लग रहा था आप जा रहे हैं, मैं जा नहीं रहे। उसी मौके पर उतरा कद जा अल हक वज़हक अल बातिल इन अल बातिल कान ज़हूका, आपसे कहा गया आप अल्लाह से दुआ कीजिए, रब्बी अखरिजनी मुखरज सिदकिन, नहीं उससे पहले अदखिलनी मुदखल सिदकिन, ए परवरदिगार जहां ले जा रहा है वहां मुझे इज्जत का ले जाना, ले जा वहां पनाह गुजीन बनकर न जाऊं, शाह मदीना बन करके जाऊं, और जहां से जा रहा हूं वहां से जाने के लिए न जाऊं, बल्कि तेरा दीन फैलाने के लिए और फिर फातेह मक्का बनने के लिए जाऊं, शहंशाह मक्का बनने के लिए जाऊं। वजअल्ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा, एक ऐसी ताकत अता फरमा मुझे कि जिसका कोई मुकाबला न कर सके। आप हिजरत के रास्ते गुजरते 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 जुहफा पहुंचे, वो मकाम आया जहां पर मक्का का और ये खुफिया रास्ता फिर मिलता था। आपने इस रास्ते को देखा, फिर आपको मक्का याद आया, फिर कुरान उतरा, इन्नल्लज़ी फ़रज़ा अलैकल कुरान लराद्दुका इला माद, आप क्यों गमगीन हैं? जिसने आपको कुरान जैसी नियामत अता की वो आपको वापस लाएगा, और आपको वापस लाया गया। ये 23 साल की मेहनत थोड़ी सी मेहनत है। कुरान पाक ने उसका नक्शा किस तरह खींचा, मुखालफतों का दौर, नून والقلم وما يسطرون ما انت بنعمت ربك بمجنون, मैं कलम की कसम खाता हूँ उस कलम की जिसने कायनात का सब कुछ लिखा है, उसने नहीं आपको दीवाना लिखा, उसने आपको पागल नहीं लिखा, जिन कलमों ने दुनिया की तारीख लिखी आप जैसे इंसान को दीवाना नहीं लिखा। नून वल कलम वमा यस्तुरून मा अंत बिनियामत रब्बिक बिमजनून व इन्नका लअला खुलुकिल अज़ीम, आप अजीम अखलाक के मालिक, आप बुलंद तरीन अखलाक पर आपको दीवाना कह रहे हैं। फसा तुम सिरो युबसिरून बिअय्यकुम अल-मफ्तून, अन करीब ये भी देखेंगे, आप भी देखेंगे, बिअय्यकुम अल-मफ्तून, तुम में से दीवाना कौन है। लेकिन जब तक वो वक्त आता, जब तक ये मतला छटता, जब तक बादल हटते, जब तक अंधेरा हटता, रोशनी फैलती और लोगों को पता चलता, तब तक फला तुतिअ कुल हल्लाफिन महीन हम्माज़िन मश्शाइन बिनमीम मन्नाइन लिलखैर मुअ्तदिन नसीम उतुल्लिन बाद ज़ालिका ज़नीम, और क़यामत तक जितने भी उठेंगे ऐसा लगता है उनका फोटो खींचा कुरान पाक ने, उनका नक्शा खींच लिया। इतना वक्त नहीं है, 1 बजे मजलिस पूरी करनी है, इसको तफसील से सुनाता, लेकिन आप पढ़े लिखे लोगों की मजलिस है, यूरोप को देख लो, दुनिया भर के देख लो, मीडिया को देख लो, क्या इससे बाहर कोई जा सकता है जो कुरान पाक ने बयान कर दिया। फला तुतिकुल हल्लाफिन महीन हम्माज़िन मश्शाइन बिनमीम मन्नाइन लिलखैर मुअ्तदिन नसीम उतुल्लिन बाद ज़ालिका ज़नीम, मजहूलुन नसब किस्म के लोग ये आपकी मुखालफत कर रहे हैं, इनकी नहीं मानना, डटे रहना, खड़े रहना, मतला साफ होगा, बादल छटेंगे, फसा तुम सिरो युबसिरून, फिर लोग देखेंगे, व्यायकुमुल मफ्तून, बादल छटे, मगर कैसे छटे? आपकी सीरत को जब लोगों ने करीब से देखा, अभी देखा नहीं था, कायनात का सबसे बड़ा बदबख्त जिसने मरे हुए ऊंट की या ऊंटनी की वो जो बच्चे के बाद पैदा होती है वो जिसमें बच्चे दानी, वो गंद उठा करके आपकी कमरे मुबारक के ऊपर डाला, कोई अबू जहल उत्बा शैबा नहीं डाल सका, ये इसने डाला उत्बा बिन अबी मुईत ने। लेकिन जब बादल छटे और इसकी बेटी ने देखा कि पैगंबर इस्लाम हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है, अभी मक्का फतह नहीं हुआ, हुदैबिया का मौका है, सुलह हो रही है, उम्मे कुलसूम रजी अल्लाह ताला अन्हा, उन्होंने कहा मेरा बाप दीवाना है, पागल है, उत्बा मर गया, वो उकबा बिन अबी मुईत मर गया था, कहा वो दीवाना था, वो पागल था, वो समझा नहीं, ये इनको कोई दीवाना कह सकता है? अल्लाह ने उनको ईमान अता फरमाया। आप सुलह हुदैबिया से वापस जा रहे हैं, औरतों की एक टीम लेकर के उम्मे कुलसूम आ गई, हमें भी मदीना लेकर के चलो। अल्लाह अकबर, आपको देखा, ईमान नसीब हुआ, ऐसा लग रहा है कि जिसने
जो जो दुश्मन था बस उतनी देर तक दुश्मन था जितनी देर उसने आपको पहचाना नहीं था। अम लम यारिफु रसूलहुम फहुम लहु मुनकिरून, क्या इन्होंने मेरे नबी को पहचाना नहीं, क्या इन्होंने अपने पैगंबर को पहचाना नहीं, आप तो इनके बीच में 40 साल तक रहे हैं, जरा जिद के नफरत के दुश्मनी के पर्दे हटाओ और जरा ये चश्मा उतार करके मेरे नबी को देखो। हाय हाय, जो देखता चला गया वो जुड़ता चला गया, ऐसा लगता है वो सब कुछ देता चला गया, वो सब कुछ कुर्बान करता चला गया। उम्मे कुलसुम को ईमान नसीब हुआ, मक्का वाले आ गए कि मुआहिदे के मुताबिक इनको वापस करो। कुरान पाक उतरा, या अय्युहल्लज़ीन आमनु इज़ा जाअकुमुल मुमिनातु मुहाजिरातिन फंतहिनुहुन्ना वला तर्जिउहुन्न इलल कुफ्फार, अगर इस तरह ईमान कबूल करके आए इनको काफिरों की तरफ वापस मत करो, इसलिए कि ये मुआहिदे में दाखिल नहीं है। अबू जहल जो सबसे बड़ा दुश्मन था लेकिन उसने कभी दुश्मनी का चश्मा नहीं उतारा और उसने आपको मोहब्बत की निगाह से हकीकी तौर पर देखने की कोशिश नहीं की। जब उसने उसके बेटे इकरमा ने देखा जो हर जंग में शरीक रहा और मक्का फतह हुआ सबने हथियार डाल दिए, चंद लोग थे उन्होंने कहा हम हथियार नहीं डाल सकते हैं, उन्होंने मुकाबला किया हार गए, मक्का छोड़कर के भागने लग गया। कुछ लोगों ने वक्त मांगा ईमान कबूल करने के लिए, इकरमा बिन अबी जहल ने वक्त नहीं मांगा, उसने कहा फसतुबसिरो युबसिरून बिअय्युकुमुल मफ्तून, मैं देख रहा हूँ मेरा बाप अबू जहल पागल था, वो इस रोशनी को नहीं समझ सका क्या हुआ इसको। मैंने कहा सिर्फ 23 साल गुजरे क्या नक्शा बदला, जो जो था सफवान बिन उमैया हैं उसके साथ, वो सफवान बिन उमैया और सुहैल बिन आमर जिसने सुलहनामा लिखवाया और आकर डींगे मार रहा था मैंने ऐसा किया मैंने वैसा किया, इन दोनों ने आपसे कहा कि हम पनाह मांगते हैं वापस मक्का आना चाहते हैं मगर ईमान कबूल नहीं करेंगे। फरमाया कि किए जाएं कम से कम एक महीना, आपने फरमाया आपके तुम्हारे लिए 2 महीने हैं, सिर्फ आपके साथ एक सफर किया, यहाँ से ताइफ तक गए, यहाँ से हुनैन तक गए, हुनैन से ताइफ तक गए, ताइफ से वापस आए जाइराना में पहुंचे, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहराम बांधा, सुहैल बिन अमर भी आया सफवान बिन उमैया भी आया कि मैं क्या इसी तरह जाऊँगा, मुझे ईमान नसीब नहीं होगा, मुझे भी कलमा पढ़ाइए, मैं भी आपकी इस तहरीक को कबूल कर रहा हूँ, आज तक मेरे आंखों के ऊपर काला चश्मा चढ़ा हुआ था जिद का, कभी आपको देखा ही नहीं था, एक निगाह देखा अब मैंने आपको पहचान लिया, आप कौन हैं, आप कौन हैं, हिजरत हो रही है, वो बूढ़ी क्या उसने आपकी तारीफ की है, आप उलमाए किराम जानते हैं लेकिन उसने क्या कहा, रजुलुन करीमुन रजुलुन मुबारकुन, एक बरकत वाला इंसान देखा, आपने उसको दावत नहीं दी, उसने आपके अखलाक देखे, उसने करामत भी देखी, ठीक है बकरियों का आपने दूध निकाला उसने ये करामत भी देखी लेकिन उसने आपके अखलाक भी देखे, आपने सबसे पहले उसी को वो दूध पिलाया उसके बाद अपने साथियों को पिलाया और जो बच गया फिर उसके बाद आपने नोश फरमाया, ये सब कुछ देखा। उस बूढ़ी ने उससे रहा नहीं गया, उसने भी कलमा पढ़ा, उसके शोहर ने भी कलमा पढ़ा। मैंने कहा 23 साल गुजरे, 23 साल के बाद क्या नक्शा पेश हो रहा है, आप हज के मौके पर आया, अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम वअतममतु अलैकुम निअमती वरदीतु लकुमुल इस्लाम दीना, कुरान पाक का आखिरी पैगाम उतर रहा है, आज दीन मुकम्मल हो गया, मगर दीन किस शक्ल में है, जद्दा के साहिल से लेकर के आखिरी किनारे तक और उधर तबूक से लेकर के यमन की बॉर्डर तक, आज कोई ऐसा नहीं है जो दीन को नहीं मानने वाला है, जो बच गया उस सब उन सब को ईमान नसीब हो गया। उसके बाद सहाबाए किराम जिन्होंने आपको देखा था उनको जिस जिसने देखा वो सब के सब दीन कबूल करते चले गए, वे हमारी तारीख है। सहाबा मिस्र गए, मिस्रियों को अपनी जबान ही भूल गई, वहां आज उनकी जबान ही अरबी, सहाबा त्यूनस पहुंचे, कहां वो दूसरी दूर पहुंच गए हैं, तकरीबन हिंदुस्तान के बराबर दूर वहां पहुंचे, अलजजायर पहुंचे हिंदुस्तान से ज्यादा दूर वहां सहाबा पहुंचे, वहां के मकामी लोगों को जबान भी याद नहीं रही, सब कुछ उनको दे दिया क्योंकि उनको देखा जिन्होंने हबीब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा हुआ था। अब हमारा दौर आया, लोग सीरत तो पढ़ते हैं मगर जब हमको देखते हैं ये वो कहते हैं ऐसा तो नहीं है जैसा हम पढ़ते हैं कि पैगंबर के अखलाक ऐसे थे, आप बच्चों के साथ ऐसे पेश आए, आप औरतों के, उसका भाई यासिर मर गया आपकी दुश्मनी लड़ता भिड़ता मर गया, उसकी बेटी है हजरत सफी रजी अल्लाह ताला अन्हा
अल्लाह ने उनको ईमान नसीब किया है। उन्होंने एक लम्हा आपको देखा, सब कुछ भूल गई, उसका शोहर मरा आपके साथ लड़ते हुए, लेकिन जिंदगी में कभी उनको याद नहीं किया, इसलिए कि आपको देख लिया, अब आपके बाद कुछ याद ही नहीं आ सकता है। बनू मुस्तलक की हजरत जुवैरिया रजी अल्लाह तआला को देख लो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, ईमान नसीब हुआ, आपके घर में आना नसीब हुआ, उसकी वजह से उसके बाप को ईमान नसीब हुआ, 700 लोगों को एक दिन में रिहाई नसीब हुई, रिहाई नसीब नहीं हुई दुनिया से, जहन्नम से रिहाई नसीब हो गई, सबके सब ने ईमान कबूल कर लिया। मगर अब जब हम पहुंचते हैं, जो हमको देखते हैं उनको हबीब किबरिया नजर नहीं आते हैं, हमारे अखलाक, हमारे किरदार, हमारा जो कुछ हम कर रहे हैं वो हमारे सामने है, वो तो अल्लाह के हबीब को देखना चाहते हैं, हमें देख करके, मगर हम वैसे नहीं। ये किताब उस तरह की कोशिश है, हम उन लोगों को जो हमको देख करके भाग रहे हैं, हम उनको कहें तुम हमको ना देखो, तुम उनको देखो, उनको देखो जिनको देख करके। हिंदा ने कहा था, कल जो सूरज डूबा था, कहा रब्बे काबा की कसम खाकर कहती हूँ, आपसे ज्यादा किसी से नफरत नहीं थी, आज का जो सूरज चढ़ा है आपसे ज्यादा किसी से मोहब्बत नहीं है। हाय हाय, उनको देखो, उनको देखो जिनको देख करके हजरत ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला, कोई हो सकता है ऐसा बेटा, उसका बाप आए, उसका चाचा आए, उसकी माँ के गम के किस्से सुनाए और बेटा कह दे कि मुझे माँ की जरूरत नहीं, माँ से बेहतर माँ मिली है, बाप से बेहतर बाप मिल गया है, चाचा से बेहतर चाचा मिल गया है, मैं वापस नहीं जाना चाहता हूँ। ये सीरत उसकी कोशिश है कि लोग बराह रास्त उनको देखें, और जब उनको देखेंगे इंशाअल्लाह सुबह रोशन तुलू होगी, और इंशाअल्लाह वही नक्शा पेश होगा, फिर रोशनी फैलेगी। और ये भी उम्मीद है, अल्लाह ही बेहतर जानता है कि जो उनको देख करके आएंगे उस रोशनी को देखकर वो हमसे बेहतर होंगे। ये सीरत उसी की कोशिश है। मैंने असल में तो गोजरी में लिखी थी, लेकिन जब कोई जबान दूसरी में मुंतकिल की जाती है ना, तो वो ऐसा ही हो जाता है जैसे अभी बच्चा मेरी रियायत में वो पंजाबी में नज़म पढ़ रहा था, लेकिन वो बुल्ले शाह को बल्ले शाह कह रहा था और कार को घर कह रहा था, लेकिन वो बेचारा कोशिश तो कर रहा था, वो वैसे ही हो जाता है, तर्जमा तो तर्जमा है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने साथियों को सुना रहा था, मेरा एक मकसद है, सीरत में तो लाखों किताबें लिखी हुई हैं, मुझे सीरत की किताब में इजाफा नहीं करना था, मेरा मकसद था कोई प्यारे नबी की कहानी पढ़े, कुछ ले करके उठे, शायद वो हमारे भी काम आ जाए। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें अपनी जबान में कामयाब हुआ। उसके तबसरे पर एक साहब ने लिखा हुआ है, उसने कहा मैं जिंदगी में 3 ही मरतबा रोया हूँ, 2 मरतबा और बयान किया, 1 मरतबा इस किताब को पढ़ करके मैं रोया। मेरा एक इस जमान का बहुत लिखने वाला मेरा रिश्तेदार था, उसने कहा मैंने इतनी किताबें लिखी, इतनी पढ़ी, सीरत पर 40-50 किताबें पढ़ी, मैंने इसके 20 पेज पढ़े, क्योंकि मैं बीमार हूँ, मैं डरता था कि बच्चे मुझे देख करके कहीं कुछ और ना समझ लें, तो मगर मैं आंसू रोक नहीं पा रहा था, तो मैं जल्दी से बाथरूम में गया, मगर रो करके वहां में मेरा जी नहीं भरा, तो फिर मैंने कहा कि मुझे नींद आ रही है, मुझे सोने दो, 2 घंटे तक मेरा कमरा नहीं खोलना। कहते 2 घंटे तक बैठ करके मैं सिर्फ रोता रहा। ये क्या थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उर्दू में उतनी बात नहीं हुई, लेकिन जितना हुई उस पर वो भी गनीमत है। और मुझे उम्मीद है अगर साथी इसकी जिस तरह कोशिश की है इस तरह कोशिश करेंगे, और इंशाअल्लाह ये सबसे बड़ा दीन की दावत का जरिया होगा। बेदीन तबका मौलवी को देखता है मस्जिद से नाराज हो जाता है, बेदीन तबका मौलवी की किसी कमजोरी को देखता है मदरसे से भागता है, बेदीन तबका एक मरतबा मस्जिद में आता है जूता चोरी हो जाता है, कहता है आज के बाद तुम्हारी मस्जिद में नहीं आऊंगा। जब वो सीरत पढ़ेगा उसको पता चलेगा ये मस्जिद मौलवी की नहीं है, ये दीन मौलवी का नहीं है, ये इमामुल अंबिया का दीन है। उनके जैसा बनने का मुझको भी हुक्म है, उनके जैसा बनने का मौलवी को भी हुक्म है। जब ये किताब गैर ईमान वाला पढ़ेगा फिर हमारी अखलाकी और कमजोरियां उसके सामने होंगी, तो वो यही समझेगा कि असल में ये फिसल गए हैं बेचारे, असल में इनको ये सबक नहीं दिया गया था, सबक कुछ और था। फिर वो कोशिश करेगा ऐसा बनने की, और अल्हम्दुलिल्लाह आज ऐसी मिसालें हैं, नए ईमान वाले ईमान कबूल करते हैं, एक कदम उठाते हैं, फिर पूछते हैं इसके बाद सुन्नत क्या है, इसलिए कि हमने तो कसम खाई है कि सब कुछ उन पर कुर्बान कर देंगे, अपनी नहीं चलेगी, जो भी होगा सब उनका चलेगा। मेरी कौम, हमारी कौम जो बात बात पर कहती है हमारे प्यारे नबी हम कुर्बान हो जाएं अपने नबी के ऊपर, कहते नहीं कहते हैं है? मोहब्बत का दम भरते हैं, उनको दाढ़ी क्यों नहीं नसीब है, वो समझे ही नहीं हुजूर अकरम
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वो समझते दाढ़ी मौलवी की है, ये हुजूर की दाढ़ी नहीं है, वो क्यों नहीं सच बोलता, वो क्यों नहीं सीरत पर चलता, वो क्यों नहीं पूरा तोलता, वो क्यों मेदी नहीं इख्तियार कर रहा है, सुन्नतों को ज़िबा कर रहा है। कहता है मैं टोट नबी, मेरे प्यारे नबी, मेरे प्यारे नबी। क्यों कह रहा है? नबी को पहचाना ही नहीं, वो मुझे और आपको देख रहा है। मैं समझता हूँ कि हम सारे मिलकर के हमको देखने वालों को कहें नहीं उधर देखो, हम भी उन्हीं को देख रहे हैं, हम वहां पहुंचे नहीं, तुम भी उन्हीं को देखो। अगर इस तरह हम कोशिश करेंगे, और ये उसी की कोशिश थी, अल्लाह करेगा इंशाअल्लाह वो दिन आएगा जब वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुक वमा क़ला, और खास तौर से वला सौफ युतीक रब्बुक फतरदा का नक्शा हम देखेंगे। अल्लाह आपकी मजलिस को कबूल फरमाए। बहुत कुछ कह दी, हजरत मुफ्ती साहब मौजूद हैं, मेरी ख्वाहिश है, सुना हजरत की तबीयत ठीक नहीं, मगर मैं चाहता हूँ कि हजरत कुछ ना कुछ नसीहत फरमाएं जो मैं भी अपने साथ लेकर जाऊँ, इसलिए मैं जल्दी ख़त्म करता हूँ। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।